The Vantara Animal Kingdom Elephant Kitchen. Yes. What is this? Hello. That's Professor Petra. Namaste. Professor Petra. She is our head of nutrition for all across GZRRC. So under her, we have 40 Indian nutritionists. And she's come from Germany. So what brings you here from Germany? I found much, much more in India than I can bring from Germany. For example, here your apples are much more tasty than in Germany, I have to say. This is a ragi laddu. So, laddu was originally fed to all elephants by the Mawats. So, we have our old Mawats. Our oldest Mawat here is 83 years old. Okay. So, they gave the recipe. Professor Petra added the minerals and ingredients which needed. So, this is keep our elephants healthy. So, ye hathi ke laddu aur us laddu mein kya fark hai? Same laddu. Same laddu. Human consumption ke liye safe. Chakhi ek. 100% chakhi. Safe, Dr. Petra. 100%. Totally be safe. For the elephants, we give different. So, one day they'll get ragi. One day they'll get this, one day they'll get this, and one day they'll get this. So which one should I try? You can try whichever you want. आप भी खाइए दूल्हे राजा साहब. नहीं नहीं मैं तो डाइट पर. डाइट अरे क्या बोल रहे हो डाइट चल रहा है. न्यूट्रिशनिस्ट ने रोका हुआ है खाने से आपको. ओहो इसमें शक्कर बिल्कुल नहीं है. हम गुड़ से बनाते हैं हाथी के लिए लड्डू. और ये जो हम बना रहे हैं ये उनका जो हाथी एकदम जैसे हमारी जो 80 साल की हाथी है वो चबा नहीं सकती तो उनके लिए जूस बन रहा है. Can I try the elephant watermelon juice? Of course, everything is checked. Khichdi ban rahi hai. To yahan hum log 50 kilo khichdi ban rahi hai, wahan 50 kilo khichdi ban rahi hai. To ye hathi ka khichdi banta hai roz. Anand bhai, ye insaan kha sakta hai ye hathi ki khichdi? Haan, aapke liye deta hu main thoda. Pakka? Haan, dijiye. Tasty rahega, kaisa rahega? Ekdam tasty rahega, aap thoda kha lijiye. Maine jo lunch mein khichdi khayi thi, usse better hai ye khichdi. Yeah. It's very nice. अच्छा ये वो हाथी का जूस है जो आपने वहाँ से हाथी का जूस मंगाया राहुल जी. आप एक ये बताओ आनंद भाई आपके साथ हाथी का खिचड़ी और हाथी का जूस अमेजिंग. दिस इज लाइक लिविंग द लाइफ एलिफेंट साइज. जितना भी खिचड़ी में जो सामग्री जाता है वो सामग्री के लिए भी हमारे पशु वैद्य ने हमें समझाया है. पुराने जमाने के पशु से हम केरला से लाए थे. हाँ. उन्होंने बताया तो वो हिसाब से हम खिचड़ी बनाते हैं. ये खिचड़ी सेक्शन के बाद पॉपकॉर्न सेक्शन. ये इनका ट्रीट है. ट्रीट क्योंकि जब डॉक्टर उनको कोई दवा देती है या डॉक्टर जब हमारी डॉक्टर उनका ब्लड लेते हैं या कुछ तो हाथी को कुछ ट्रीट देना पड़ता है. यू हैव टू बी वेरी केयरफुल अबाउट व्हाट यू ईट. यस एक्सट्रीमली केयरफुल. अगर आई हैव सम हेल्थ एलिमेंट्स तो उस हिसाब से मुझे बहुत बच के रहना पड़ता है. वहाँ वो इतनी बड़ी बड़ी रोटियाँ भी जो हाथी है एक हाथी दिन में 5 रोटी खाते हैं. ये हमारा ऑटोमेटिक रोटी का मशीन बनाया गया है तो आप देखोगे कि ये रोटी खाता है एक हाथी. एक हाथी 5 सुबह 5 शाम को 5 बस. We're now entering the cold storage area. This is where the doctor has all her raw material from. Those apples look really fresh. This is what you're feeding the... Yes, all these apples are actually grown in Himachal. And we have a farmer who only grows organic apples. Can I try it? For yes, and these are not only used for the elephants, these are also used for all our other herbivorous animals. वीडियो खत्म हो गया भाई साहब. वीडियो काफ़ी शॉर्ट था और पूरी जो डिटेल नहीं जान सके लेकिन यह है कि इनका सदर है कि पार्क होगा जहाँ पर हाथी वगैरह दूसरे जानवर भी रखे होंगे. नहीं ज्यादा इस वीडियो में तो हाथियों का हाथियों की और हमारे पास ना वो सर्कस जब लगती है ना तो हाथी अक्सर आता है तो वो पता क्या करते हैं वो कमाल वगैरह या इस तरह के चारा ही डालते थे ज्यादातर. तो भाई इन लोगों ने तो भाई मैं कहता हूँ कमाल कर रखा है और वो चीज़ लड्डू लड्डू बना के दे रहे हैं
जो एक इंसान भी खा सकता है, इतना साफ सुथराई का ख्याल रखा गया है। ये बिजनेस की शाख है या इनका शौक है? शौक भी लगता है और बिजनेस भी हो सकता है। ये हमें वही पता नहीं है यार। बड़े लोगों के तारक भाई, बड़े लोगों के बड़े शौक है। हमसे एक बकरी जो है ना वो भर पेट खिला जाता है। सही बात है। हाथी हाथी इतना बड़ा दुनिया का, और उनकी भाई देख रहे कि खुराक के लिए, न्यूट्रिशन के लिए देख रहे। बहुत साहब याद रहे कि ये बिजनेस मैन है। हाँ, बिजनेस भी हो सकता है और शौक भी पूरा कर रहे हैं। बिजनेस ये भाई साहब दान भी बहुत ज्यादा लोग करते हैं, क्योंकि इनके पास इतने लाखों अरबों रुपए होते हैं, दान भी करते हैं और ये शौक के लिए भी जानवर रखे जाते हैं। हो सकता है जिस तरह चिड़िया जू होता है वैसा सिस्टम हो, शायद लोग जो है वो देखने के लिए पैसे पे करते हो, वैसी भी चीज हो सकता है। लेकिन मैं वो जब ये चीज देख रहा हूँ कि वो इस तरह का खाना खिलाते हैं, तो फिर मुझे वो जू की जो टिकट होती है उससे वो पैसे पूरे दिख नहीं रहे। ये शौक की वजह से रखे हो सकते हैं, क्योंकि भाई जिन्होंने जू में रखे होते हैं वो इस तरह की खुराक नहीं देते। वो चीजें ऐड की और बकायदा जो बाकी जो डॉक्टर बनाए जर्मनी से उन्होंने बताया कि और भी चीजें ऐड की गई, खिचड़ी लाल देख। क्या बात है भाई साहब, दिल खुश हो गया देख के। जब यकीन माने जब अच्छा मेरे ना थोड़ा सा बीच में वो हंसी निकल गई जब उसने बोला पांच रोटियां सुबह और पांच शाम। नहीं वो ये है ना, साथ और भी सिर्फ रोटियों पर गुजारा उनका थोड़ी, और जो चीजें उससे भैसा वो पेड़े भी खाते हैं और खाते और भी चीजें होंगी। हमारे यहाँ वो जब छोटे छोटे चारा भी डाल रहा है। अच्छा ये बंदा बिल्कुल सादा सा है भाई, सिंपल है भाई। मैं कभी देख रहा था जिसमें बोल रहा था वो सिंपल, इनको कोई बीमारी थी जिसकी वजह से इनका वेट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, लेकिन फिर इन्होंने कंट्रोल किया और वेट लूज भी किया, बहुत ज्यादा लूज किया फिर बढ़ गया। बीमारी है, बीमारी है ना, कम होता है। यदि मैंने इनकी जितनी वीडियो देखी ना, दिल के बहुत बढ़िया बंदे लगते हैं। सी बात है भाई, खुश मिजाज। वरना भाई साहब पैसे वालों में बहुत घमंड होता है, जितना इनके पास पैसा ये तो किसी को मुंह ही ना लगा। सही बात है। तो ठीक है भाई, अपनी जरूरत का कमेंट सेक्शन में मिलते रहिए। इजाजत दे, अल्लाह हाफिज़।